क्या आपको पता है कि जब आपको हिचकी आती है तो आपके अंदर एक एशियन फिश एक्टिवेट हो जाती है। डे 8 ऑफ 90 डे चैलेंज। साइंस के मुताबिक हिचकी यानी कि हिकअप्स हमारी बॉडी का एक एशियन रिफ्लेक्स है। ये हैबिट हमें अपने एंसेस्टर्स यानी कि जो फिश लाइक हमारे एंसेस्टर्स थे उनसे हमें मिली है। उन क्रिएचर्स के पास लंग्स और गिल्स दोनों होते थे और दोनों वो एक ही नर्व सिस्टम से जुड़े होते थे। और जब वो नर्व सिस्टम कंफ्यूज होता था तब ये हिचकी हिचकी वाला रिफ्लेक्स यानी कि जो हिकअप्स रिफ्लेक्स है वो होता था और ये उसी टाइम से चला आ रहा है। मतलब अब जब आपको हिचकी आए तो आप याद रखना कि आपके अंदर एक पुरानी एंसेस्टर फिश जिंदा हो गई है। हमें नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको ये फैक्ट कैसा लगा और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमें फॉलो कर ले, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।